वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमस्टर कम बैक का न्यू डेली चीपर कोड 20 जुलाई का आ चुका है। इसमें आपने डैश होल्ड करना होता है। मैं आपको बताता हूँ इसमें सारा। इसका स्टार्टिंग पे जैसे है होल्ड टैप टैप टैप, फिर उसके बाद टैप आएगा, फिर उसके बाद टैप होल्ड, देखते रहिए साथ साथ। उसके बाद आएगा होल्ड टैप होल्ड टैप, उसके बाद होल्ड होल्ड होल्ड, उसके बाद होल्ड टैप। ये लें, आपका ये कंप्लीट हो गया। डेली चीपर 1 मिलियन आपको मिल चुका है। मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। शुक्रिया।